मालगाड़ी तो भी ले ले कुछ नहीं होगा। हाँ सोचते हुए भी चढ़ गए हम लोग कैसे भी करके। श्रुति का बोलू क्या? चप्पल दिखाओ। चप्पल टूट गया श्रुति का ट्रेन नहीं आ रही। I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day. हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रॉकी और वेलकम टू आवर चैनल रॉकी मुंबई तेलंगाना। ये एक छोटा सा सीमेंट फैक्ट्री है। ये रोड है, जैसे आप स्टेशन पे उतर गए खोपोली, वापस जो स्टार्टिंग है टिकट काउंटर का जो बिल्डिंग है, वहाँ से बिल्डिंग के पीछे से यू टर्न मार के आ जाना तो कोई भी आपको रास्ता बता देगा। उनको सिर्फ बोलना दत्ता मंदिर, जेनिथ वाटरफॉल, नहीं तो केपी वाटरफॉल। तो आगे का रास्ता भी मैं पूरा बताऊंगा आपको ताकि आपको ईजी हो रास्ता ढूंढने में। ये है सीमेंट फैक्ट्री। चलो आगे मिलते हैं। और ये स्टेशन से, खोपोली स्टेशन से लगभग 2 किलोमीटर का वॉक है। तो मैं अभी 2 किलोमीटर चलने वाला हूँ। तो आगे देखते हैं, आगे जैसे पहुँचूँगा बता। अभी एक पीपल का झाड़ है यहाँ पर और सामने वो मंदिर है, ठीक है। ये पीपल का झाड़ याद रखना। और नीचे से जब मैं आ रहा हूँ तो गांव वाले उधर रहेंगे, अगर कंफ्यूजन रहेगा तो उनको पूछना दत्ता मंदिर। और ये आपको सामने मंदिर दिखेगा पीपल का झाड़। इसके ऑपोजिट वाला ही रोड सीधा सीधा ये रोड से ये यहाँ से जाना ये था। चलो आगे ये आपको रोड ऐसा दिखते जाएगा। तो ग्राउंड करेगा मिट्टी है तो वहाँ पर चलो यही रोड पकड़ेंगे, सीधा चलेगा डार्क ग्राउंड की तरफ। तो आप जैसे ये रास्ते से चल के आएंगे तो आप पीपल के झाड़ के जैसे 100 मीटर पे आपको ये वाला यहाँ से आपको जाना है। ये जो सामने झाड़ दिख रहा है ये वाला रोड है। चलो ये वाला जो पैच दिख रहा है तो फिर ये हमको ब्रिज नज़दीक दिखेगा और ये वाटरफॉल है, ये देख लीजिए। अभी ये रास्ते से हमको चढ़ना ऊपर। ये पैच चढ़ने के बाद ये व्यू है और ये साथ में मेरे फ्रेंड्स जो मुझे मिले नीचे, तो उनके साथ हम लोग ट्रैक कर रहे हैं। नाव अलीन, श्रुतिका और जानी तुझा मित्रा सुनील जाधव। चला पुढचा ट्रॅक संपूया। तो ये व्यू है, इतना जो पैच था यहाँ से हम लोग चढ़ के आए जो स्टेप से, ये ऐसा होके वहाँ पर टर्न करके फिर यहाँ से ये जो रोड दिख रहा है यहाँ से आके यहाँ। चलो आगे का रास्ता मैं दिखाता हूँ आपको। ये मेरे नए दोस्त लोग हैं। अभी ये रोड से आपको जो पैच दिख रहा है वही रोड लेके चल रहे हैं। यहाँ से वो जो पैच दिख रहा है यहाँ से हमको चल के आना है। ये देखो वाटरफॉल और ये रहा ब्रिज। अभी ये सामने पैच दिख रहा है तो हम लोग वो रास्ते से चल के जाने वाले हैं। देखते कहाँ पर निकलते हैं। चलो अभी ये पैच से जो हम लोग चल के आए वहाँ से वहाँ तक, ठीक है। तो यहाँ से ये आपको वाटरफॉल मिलेगा जहाँ पर ये 3 पत्थर है ना,
वो आपको देखना है। और ये वाटरफॉल, ठीक है। तो ये हमको क्रॉस करना है। फिर वो वाला पैच, ये जो दिख रहा है, ये वाला पैच पास से जाना है। ये देखिए वाटरफॉल। खोपोली सिटी। चलो आगे का रास्ता ट्रैक करते हैं। तो ये जो सामने वाला पैच दिख रहा है आपको, और वहाँ पर एक, जैसे आप ऊपर चढ़ोगे वो एक लेफ़्ट का रास्ता है, एक राइट का रास्ता है। ये रास्ते से आ जाना। अगर वो रास्ते से आप जाएंगे तो डायरेक्ट टनल की तरह। चलो, तो ये जो रास्ता दिख रहा है वही से आना है आपको। तो और एक वाटरफॉल मिलेगा आपको, ये वाला, ये देखिए। और इसका ये व्यू देखिए, यहाँ से पूरा आपको खोपोली सिटी पूरा। तो वैसे बोलते हैं 1 घंटे का ट्रैक है, लेकिन अगर आप चलते जाएंगे तो बराबर आपको पैचेस पकड़ के जाना। और कोई लोकल गांव वाले या फिर कोई ट्रैकिंग करके आ रहे हैं या ऊपर नीचे जा रहे हैं, उनको पूछ लेना तो इजी रहेगा बहुत। तो अभी ये जो सामने पैच दिख रहा है, यही पैच पकड़ के सीधा में जाना है। अभी ये इतना पूरा वो पैच चढ़ के, वो वाटरफॉल से जो सेकेंड वाटरफॉल था ना, ये पूरा पैच चढ़ के हम लोग ऐसा आए। और जैसे ही आप आएंगे तो ये आपको दिख जाएगा। तो ये जो पैच है, यही पकड़ के यहाँ से सीधा यही पैच पे चले जाना। ये लोग जो सामने श्रुतिका और हर्ष जा रहे हैं, और ये रहा वाटरफॉल। और अपना ये रेलवे ब्रिज खोपोली का। चलो आगे का ये है पहला टनल, और वो है रास्ता वाटरफॉल का जाने के लिए। अभी शायद ट्रेन आने वाला है, जो हॉर्न हम लोगों ने सुना है। और ये सामने रहा आपका खोपोली सिटी। ये रहा फर्स्ट वाला, और ये रहा दूसरा वाला, और ये वाला वो पैच, जैसे हमको चल के जाना है और वाटरफॉल तक। आलं का ट्रेन? ते तुम्ही तेव्हापासून थांबलो होतं का मग? 1 तास झाला की 2 तास? ये वाला पैच है ट्रेन के लिए। अभी जो बंदे लोग खड़े थे, चलो 1-2 घंटे से खड़े, तो अभी तक तो आया नहीं। देखते हैं हम लोग कैसे रहेगा। और सामने भी ये लोग 3 जन खड़े हैं। ये रहा नीचे वाला सीन, ये रहा वाटरफॉल। काय बोलतो मित्र, किती 1 तास झाले तुम्हाला? आले अजून नाही आले ट्रेन? Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't
slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you. मित्र आले. याचं नाव मित्र कुणाल. आणि तुझा मित्र राहुल. आणि त्यांच्यासोबत अजून एक आहे तिथे बसलाय ग्रीन आणि जॅकेटवरती सँडोवरती विनय. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I... हा दीपाद रवी. आणि तुझा मित्र ओमकार. चलो ट्रेन का इंतजार करते करते 6 ना बज जाए या 7 ना बज जाए, नाहीतर आमचा वाट लागणार परत घरी जायला. ना सोचते हुए भी चढ़ गए हम लोग कैसे भी करके. श्रुति का बोलू क्या? चप्पल दिखाओ. चप्पल टूट गया मेरा. चप्पल टूट गया है श्रुतिका का. ट्रेन नहीं आ रही है. फिर भी हम आए यहाँ तक चढ़ के. 2 घंटे से ज़्यादा हो गया फिर भी ट्रेन नहीं आया अभी तक. चलो